क्या आपको बहुत ज़्यादा उबासी आती है? ऑब्वियसली आती ही होगी। किसी बोरिंग काम करने में, जैसे कि स्टडी या फिर कोई लेक्चर अटेंड करने में, उबासी को कंट्रोल करना लगभग इम्पॉसिबल है। दोस्तों, क्या आपको पता है कि जिस उबासी की वजह से किसी न किसी क्लास में आपने डांट सुनी होगी, वही उबासी आपके सेहत के लिए बहुत अच्छी होती है। जहाँ एक और मोबाइल का एक्सेस यूज़ आपके ब्रेन के टेम्परेचर को बढ़ा देता है, वही उबासी आपके शरीर को ठंडा रखती है। इसके अलावा उबासी आपके ब्रेन को ज़्यादा ऑक्सीजन सप्लाई करती है। दोस्तों, उबासी लेते रहो और अपनी सेहत को अच्छा रखो। दोस्तों, आपको ये इंटरेस्टिंग फैक्ट सुनकर कैसा लगा, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दीजिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।